अस्सलाम वालेकुम, मैं जहांगीर सुने पे यूट्यूब चैनल देसी बाबू। आज द प्रोग्राम में भावत पड़दा के एक दो कमेंट सब जरूरी है तो उसे मैं जैसे सुन पूरी वीडियो देख सो सारे चैनल को सब्सक्राइब कर सो बेल आइकन पे नवी नवी वीडियो मिल देना ते चलते हैं भावलपुर एक दो कमेंट फैमिली लोग हैं ते तामन ते तो मज़ीद वीडियो लिखे ना मैं आज वीडियो बड़ी ज़बरदस्ती बना लिए ते लाजमन देख सो। एयरगन गिनगी दी है औरंग से पहले फिर मियां से भी मियां से कदीम मियां ऐसा अपना एयरगन गिनगी दी है ब्लू घर में प्रेस हुई थी अनबॉक्सिंग घर में प्रेस हूँ तो केस मजीद मजा मेरे अपना घर का चिकन है घर भी चलते हैं सर चैनल सब्सक्राइब करे सो क्या करे सो सब्सक्राइब करे सो बेल आइकन दबाओ ताकि नई वीडियो मिल जाए। दोस्तों तो हम कल अपनी एयरगन ले आए थे तो ये चाइना की है क्या कंपनी है करार की तो ये अच्छी गन है 22 में है तो इसमें जो पैलेट इस्तेमाल कर रहा हूँ वो है मैं तस्वीर आपको नज़दीक से दिखा दूँगा। ये 5.5 mm के पैलेट्स हैं तो ये हमारी गन है तो इसमें सेफ्टी लॉक है ट्रिगर इसका मेटल का है तस्वीर में आपको दिखा देता हूँ। ये स्टॉपर भी मेटल का है तो ये आगे वाली साइड ना ये मेटल का है इसके एडजस्टमेंट भी मेटल की हैं सामने ये सनसेट बना हुआ है और ये पूरी मोड है तकरीबन और यहाँ पे ग्रीन डॉट दिया हुआ है सामने रेड डॉट दिया हुआ है तो काफ़ी अच्छी गन है इसका मुकम्मल व्यू बनाएंगे। यहाँ सिक्योरिटी लॉक है सेफ्टी लॉक तो इसके मुकम्मल यूज़ बनाएंगे और ये मैंने 4.20 की ये स्कोप है ये भी लगाऊंगा इसके ऊपर साइड ये इस्तेमाल करेंगे हम तो ये हमने गन ले आए अपनी इसको मुकम्मल यूज़ बनाएंगे दुआ में याद रखें तो बाकी इसकी नई वीडियो बना के आपको दिखाऊंगा तो
तो इस वीडियो को करते हैं खत्म। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि नई नई वीडियो आप तक पहुँच रहे।